अल्लाह के नामों में से एक नाम है अन-नूर, मतलब रोशनी और नूर देने वाला। अल्लाहु नूर समावाती वल अर्द, अल्लाह नूर है आसमान और जमीन का। वो खुद भी नूर है और उसी ने नूर को पैदा किया और सारी चीजों को नूर दिया। ईमान दिल का नूर है और अल्लाह जिसे चाहता है ये नूर अता करता है। मौत के बाद कब्र एक बहुत अंधेरी और अकेली जगह है। जो लोग नेक होंगे अल्लाह उनकी कब्रों को नूर से भर देगा। कयामत के दिन अल्लाह ईमान वालों को अपना खास नूर देगा। पुले सिरात का बारीक रास्ता सिर्फ वही लोग तय कर पाएंगे जिनके पास रोशनी होगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हमारे चेहरों पर, हमारे दिल में, हमारी रूह में, हमारी जिंदगी में और हमारी आखिरत में अपना नूर भर दे।